أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کی ہو سید رضا، آپ کو خوش آمدید کرتی ہوں افطار رمضان کے سیزن 2 میں، اور اس بار ہمارے پاس نئے سیگمنٹس ایڈ ہوئے ہیں. آج ہمارے پاس ایک کائنڈ آف اے ڈاکٹر ہے، یعنی کہ نیوٹریشنسٹ، جو ہمارے بہت کام کے لیے ہے، اسپیشلی رمضان میں. وہ ہم سوچتے ہیں کہ ہم پتلے ہو جائیں گے، لیکن ہم رمضان میں موٹے ہو جاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے ہمیں اپنی ڈائٹ پوچھنی ہوگی نیوٹریشن سے. تو ہم ملتے ہیں ڈاکٹر خدیجہ محسن سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. یہ ہے نیوٹریشنسٹ خدیجہ محسن آنٹی. تو ہمیں آپ سے بہت سارے سوال کرنے ہیں، ڈائٹ کے لیے بھی، رمضان کے لیے بھی، اور آپ کے بارے میں بھی. شروع کریں؟ ضرور. آپ کو کس چیز نے موٹیویٹ کیا کہ آپ ایک نیوٹریشنسٹ بنے؟ جب میں نیوٹریشنسٹ بنی تھی، اس ٹائم پہ کمیونٹی میں دیور ٹو نیوٹریشنسٹ، ایک شبنم رضی تھیں اور اسما مرشن تھیں، تو وہ سینئرس تھے اور میں بڑا موٹیویٹ ہوتی تھی کہ یہ ڈائٹ پلانس بناتے ہیں اور لوگوں کی ہیلتھ اینڈ ویلنس پہ کام کرتے ہیں، تو دے موٹیویٹڈ می. اچھا، ویسے نیوٹریشنسٹ کا رول کیا ہوتا ہے اصل میں؟ نیوٹریشنسٹ جو ہے بیسکلی غذائی ماہر ہوتی ہے، آپ کے لیے ڈائٹ پلانس بناتی ہے، آپ کو کیا کھانا چاہیے اور کیا نہیں کھانا چاہیے. اب ہم آپ سے سارا سوال کریں گے ڈائٹ سے ریلیٹڈ. ہماری رمضان میں ایک لائک ڈائٹ کیا ہونی چاہیے، جو کہ افطاری میں اتنا سارا فرائڈ آئٹم کھاتے ہیں وہ؟ میرے خیال سے سیدہ، رمضان از دا بیسٹ ٹائم آف دا ایئر جب آپ اپنی ہیلتھ اینڈ ویلنس کو بہت اچھی طرح مینٹین کر سکتے ہیں. ہوتی نہیں اصل میں، لیکن ہوتی نہیں ہے اصل میں. ہمارے دسترخوانوں کی جو ہے وہ زینت ہوتے ہیں فرائڈ پکوان اور وہ تمام چیزیں جو شاید نہیں ہونی چاہیے یا کبھی کبھی ہونی چاہیے. فرائی کھانا چاہیے، لیکن ہفتے میں شاید ایک دفعہ سبسٹیٹیوٹ کرنا چاہیے چنا چاٹ، دہی بڑے، وہ تمام چیزیں جو فرائیڈ آئٹمس کو پیچھے رکھ کے اس سے زیادہ ہیلدی ہوتی ہیں. لائک ہم لوگوں کو بہت ہیلدی کھانا کھانا ہوتا ہے، اس کو ہفتے میں ایک دفعہ کھائیں تو چلتا ہے. ونس ان اے وائل از اوکے، آپ ون مے بی ٹوائس اے ویک بھی، ہفتے میں دو بار بھی کھا سکتے ہیں اگر ایک بار تھوڑا لگتا ہے تو، لیکن باقی دنوں میں جو ہے وہ آپ کو چاہیے کہ وہ والے غذا کا استعمال کریں جو آپ کی کیلوریز کو بھی مینٹین رکھ سکے اور ایکسیسو ویٹ بھی نہیں پٹ آن کرے. اگر ہم روز تھوڑا تھوڑا فرائیڈ آئٹم کھائیں تو کوئی مسئلہ ہوگا؟ تھوڑا تھوڑا چلے گا، تھوڑا تھوڑا چلے گا. تو اس کا، اب جو ہم بےچارے یگسٹرز ہیں جن کے اوپر پڑھائی کا بہت پریشر ہوتا ہے، تو برین فوڈ کیا ہوتا ہے؟ اچھا، یہ بڑا مزے کا سوال ہے. فوڈ جو ہے ہم اسے کہتے ہیں بچوں سے کہ دو طرح کے فوڈز ہوتے ہیں، ایک برین بسٹرز ہوتے ہیں اور ایک برین بوسٹرز ہوتے ہیں. تو برین بوسٹرز وہ والے فوڈز ہوتے ہیں جس میں آپ کے نٹس ہیں، بیریز ہیں، فروٹس ہیں، فش ہے، گرین لیفی ویجیٹیبلز ہیں، پالک ہے، یہ سارے برین جو ہیں بوسٹرز ہیں. اور برین بسٹرز جو ہیں وہ سارے فاسٹ فوڈ ہوتے ہیں، کولڈ ڈرنکس، پیزاز، جو صرف آپ کو کیلریز دیتے ہیں اور آپ کا وزن بڑھاتے ہیں. نہیں سر، اس سے لائک پڑھائی کے پریشر میں ہمیں کیا کھانا چاہیے؟ پڑھائی کے پریشر میں آپ کو برین بوسٹرز فوڈ لینے چاہیے. جب آپ کو بھوک لگ رہی ہو تو آپ کو نٹس لے لینے چاہیے یا آپ کو فروٹ کی ایک سرونگ لے لینی چاہیے. اور اگر زیادہ بھوک لگ رہی ہو تو، زیادہ بھوک لگ رہی ہو تو آپ کو ساتھ میں ایک گلاس پانی بھی لینا چاہیے تاکہ آپ ہائیڈریٹڈ رہیں. اچھا، اگر ہماری بونز بہت ویک ہوں تو ہم اس کے لیے کیا کھانا چاہیے؟
जब मामा जिस पास स्कूल जा रही होती हैं तो मामा क्या करती हैं, पीछे दूध का गिलास लेके फिर रही होती हैं कभी कभार कभी कभार। हम कहते हैं नहीं पीना नहीं पीना, ऐसे ही होता है ना काइंड ऑफ काइंड ऑफ ना। तो अगर हेल्दी बोन्स चाहिए तो हमें दूध और दूध से बनी हुई तमाम प्रोडक्ट्स, कॉटेज चीज है, दही है, उसका इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत सारे बच्चों को दूध नहीं पसंद होता तो हम उनसे कहते हैं कि आप फ्रेश फ्रूट के साथ योगर्ट को ब्लेंड कर ले तो वो होममेड हाँ, फ्रोजन योगर्ट बन योगर्ट के जाएगी। अंदर डिफरेंट फ्लेवर्स भी उसका खाने में मजा आता है हाँ, मगर एक्चुअली। होममेड, ताकि प्रिजर्वेटिव फ्री हो। अब लाइक कुछ बच्चों लाइक किसी किसी को बोलते हैं, अपनी जो मदर्स होती हैं वो बोलती है कि अब मल्टी विटामिन लो, तो हमें वो कब लेनी चाहिए? मेरे ख्याल से अनलेस एंड अंटिल आपको कोई विटामिन या मिनरल डेफिशिएंसी नहीं है तो आपको मल्टी विटामिन्स नहीं लेनी चाहिए, आपको गिजा से सेहत लेनी चाहिए। आप रोज़ाना 2 सर्विंग अगर फ्रूट की खा रहे हैं, सफिशेंट वेजिटेबल्स खा रहे हैं, कलरफुल सी प्लेट रख रहे हैं आपके सामने, तो फिर आपको डेफिशिएंसी होगी नहीं। बिल्कुल भी नहीं होगी। चल, रमजान में जब हम कुछ होते हैं लाइक जो गुड और बैड फूड्स जो होते हैं उनके डिफरेंशिएट हम नहीं कर पाते, तो वो बता दे। अच्छा, गुड और बैड फूड्स को आप कैसे डिफरेंशिएट करती हैं? जब फ्राइड होते हैं वो बैड में चले जाते हैं। जी, जो फ्राइड होते हैं वो बैड में चले जाते हैं, लेकिन पूरा साल वेट भी तो करते हैं ना उन फ्राइड को बहुत वेट खाने का। करते हैं। हाँ, तो फिर कभी कभी खा लेने चाहिए, लेकिन देखिए फ्राइड प्रोडक्ट्स करती क्या, एक तो आप एक्सेसिव ऑयल ले रहे होते हैं, दूसरा वो प्यास की शिद्दत को भी बढ़ा देती है, यू स्टार्ट फीलिंग मोर थर्स्टी। ऑलरेडी रोजे में इतनी प्यास लग रही होती है। तो फिर बेहतर है कि आप उसको मिनिमाइज करें, बैड फूड्स को या अपने फ्राइड प्रोडक्ट्स को, एंड अगेन उसको सब्स्टिट्यूट करें। कौन सी चीज़ें उसके सब्स्टिट्यूशन में आप ले सकते हैं? आप दही बड़े ले सकते हैं, आप चने की चाट ले सकते हैं, आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें ले सकते हैं जो आपके लिए हेल्दी हैं और आपको प्यास भी नहीं लगाएंगी, आपकी स्किन को भी ग्लोइंग रखेंगी और आपको थकावट का एहसास भी कम देंगी। जी, तो आप लस्सी पी सकते हैं। लस्सी भी तो शहरी में पी जाती है अक्सर। हमारे यहाँ एक ट्रेंड है ना, इफ्तार में आपको एक कलरफुल सा शरबत चाहिए होता है, उसके बगैर आपका रोज़ा नहीं खुलता। तो अगर आप कलरफुल सी लस्सी भी बना लेंगे तो वो कलरफुल सी लस्सी, आपका फ्रूट फ्रूट लस्सी, लस्सी, उसके बनाना लस्सी, स्ट्रॉबेरी लस्सी, नया आप फ्रूट फ्रूट ऐड चाट करके। बना फ्रूट सकते चाट हैं, तो नेसेसरी होता है नेसेसरी वैसे है, उसके शादी बगैर के, इफ्तार मुकम्मल नहीं होता। बिल्कुल भी नहीं होता, जैसे फ्राई आइटम के बगैर नहीं होता, लेकिन अब हम थोड़ा कम करके खाएंगे। तो अब हम चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ। अब खुशामदीद नाजरीन, हम फिर से मिल चुके हैं क्विक ब्रेक के अंदर। हमारे पास फिर से आ चुकी हैं नर्जिस आंटी, तो हम उनसे पूछेंगे कुछ सवाल, फिर हम शुरू करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आप बताएं। मैं भी बिल्कुल ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम क्या डिलीशियस डिजर्ट बनाएंगे? आज मैं आप लोगों के लिए बनाऊंगी चॉकलेट मग केक, जो कि सिंगल सर्विंग होती है और माइक्रोवेव में बनता है और बहुत झटपट ही बनता है। ये भी आसान चीज़ है, रमजान में बना सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, सारी इजी इजी चीज़ें बताऊंगी। तो स्टार्ट कर लें क्या? जी बिल्कुल। हाँ, तो मैं पहले अपने इंग्रेडिएंट्स का बता दूँ आप अपने व्यूअर्स को, कि इसमें मैदा है 2 टेबलस्पून, और शुगर हमने लिया है 2 टेबलस्पून, मिल्क हमने लिया है 2 टेबलस्पून, जिसमें हमने थोड़ा सा वैनिला एसेंस डाला है, बिल्कुल थोड़ा सा, और हमने 1 टेबलस्पून ऑयल लिया है, और 1.5 टीस्पून कोको पाउडर, एंड 1/4 टीस्पून बिल्कुल थोड़ा सा बेकिंग पाउडर। ये तो मैंने भी सुना है बेकिंग के अंदर बहुत थोड़ा अच्छा। सा। मैं एक चीज़ मेंशन कर दूं कि ये जो मैंने टेबल स्पून बोला है, ये वाले मेजरमेंट्स जो आते हैं, जो स्पेशली बेकिंग के लिए आते हैं, ये टूल्स, मैं इसकी बात कर रही हूँ, ठीक है? ये बहुत जरूरी होता है, तो क्या आपको सारे खाने या सारी बेकिंग का मेजरमेंट से बनाना चाहिए, अगर कुछ ऊपर नीचे ना हो जाए? ठीक है, फिर मैं स्टार्ट कर लेती हूँ। जी, मैं अपनी ग्लव्स पहन लेती हूँ, एंड क्योंकि ये जो है ना हमारा मग केक है, तो हम इसको प्रिपेयर करेंगे मग में ही, ठीक है? पहले हम क्या करेंगे, हम पहले लेंगे हमारा फ्लावर। फ्लावर? यस, फ्लोर या फ्लावर होता है, फ्लोर नहीं है। ये हमारा शुगर, शुगर मीठा मीठा, यस, एंड ये कोको पाउडर। हम कोको पाउडर क्यों डालते हैं वैसे? क्योंकि हम चॉकलेट फ्लेवर दे रहे हैं इसको। यानी कि इसके अंदर ये भी पता चल गया कि हम चॉकलेट वाला बना रहे हैं। जी जी जी, और ये हमारा बेकिंग पाउडर हो गया। अब हम एक स्पून की हेल्प से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये तो पूरा सूखा सूखा है। हाँ, उसको बिल्कुल ऐसे मिक्स कर देंगे। उसके बाद जो है हो जाता है। बाद में जब आपका काम हो जाए तो क्लीनिंग बहुत जरूरी है। ये हम इसमें हमारा मिल्क और वैनिला एसेंस थोड़ा सा हमने जो डाला था इसके अंदर, और ये ऑयल है। अब हम इन सब इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से स्टॉक करते रहेंगे जब तक कि हमारा शुगर बिल्कुल जो है ना मेल्ट ना हो जाए। और इसके लिए मैं आपको एक बार बता दूं, आप खुद ही साफ कर लेना, पता चला है कि आपकी मदर या फिर कोई बोले कि इनका क्या शो देख के ये लोग भी गंदा करने शुरू हो गए, साफ कर लेना, क्योंकि क्या ना गंदा होता है वैसे। और जब आप कोई चीज बेक करते हैं या जब कोई कुकिंग करते हैं तो मेक श्योर के जो आप चीज़ें बना रहे हो उसके बाद जो आपने जो चीज़ें फैलाई है वो आपको समेटना है और बिल्कुल साफ करना है। अभी से हमने समेटना शुरू कर दिया है और अभी स्पैचुला की हेल्प से हम इसको बिल्कुल क्लीन कर लेंगे ताकि हमारी कोई भी इंग्रेडिएंट्स इसमें ना रहे। ये बहुत इम्पोर्टेंट है ताकि वेस्ट ना हो। जी बिल्कुल, हम नहीं चाहते कि कोई भी चीज़ वेस्ट हो। साथ साथ हम जो है ना इसको क्लीन करते जाएंगे। हम इसे जो थोड़ा सा वो मैस हुआ है हम इसको क्लीन करते जाते हैं। और हमारा जो है ना अब बैटर रेडी हो चुका है। अब इसको हम माइक्रोवेव में रखते हैं फॉर 1 मिनट। इसको हम बेक होने देंगे। टिल देन लेट्स सी, डालेंगे हम इसको, इसका भी इतना मज़ेदार टेस्ट आएगा मैं आपको गारंटी देती हूँ। लेकिन अगर सही से डालोगे तो अब ये बेक होता जाएगा 1 मिनट के लिए। Let's wait then. Yes. अब हमारा 1 मिनट हो गया है तो हम ज़रा चेक करते हैं कि हमारा मग केक रेडी है कि नहीं है। अब हम इसको चेक करेंगे केक टेस्टर से। आप मुझे पास कीजिएगा प्लीज़। ये लें। थैंक यू सो मच। अब हम अपना ये केक टेस्टर इसके अंदर इंसर्ट करेंगे और देखिए नाज़रीन ये बिल्कुल साफ क्लियर आया है। इसका मतलब है कि हमारा केक जो है ना रेडी है, रेडी टू ईट। और दैट्स इट, डन। तो बहुत आसान था। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा तो ये हमारा रेडी है तो फिर आप टेस्ट करके बताइएगा जरूर, लेकिन बी केयरफुल, बहुत गर्म है। बहुत गर्म है। बहुत बहुत मजे का है ये भी, और ये बहुत जल्दी बन जाता है और थोड़ा सा बहुत मज़े का भी होता है और ये बहुत इजी भी होता है वैसे। बिल्कुल, ऐसे रोज़ों में कभी ऐसा दिल होता ना कि कुछ खाने का मीठा का दिल कर रहा है इफ्तारी पे कि कुछ झटपट सा बन जाए, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा। और मैं एक बात बता सकती हूँ, हम जितने भी ऐसे रेसिपी सीखेंगे उसके अंदर आपके रोज़े में नीयत भी ख़राब हो जाएगी वैसे। एक बार फिर खुशामदीद हमारे सेगमेंट में। तो अब हम आगे के सवाल भी पूछेंगे, हमें कितना पानी पीना चाहिए? ये बड़ा मुश्किल सवाल है। मुश्किल तो नहीं है लेकिन इसका जवाब जितना आसान है उतना अमल नहीं करते उसके ऊपर। हम हमेशा से सुनते थे जब हम भी बच्चे थे आपकी तरफ, पानी पियो पानी पियो, समझ नहीं आता था क्या करेंगे, हम क्या करते हैं, पानी कब पीते हैं जब बिल्कुल ऐसा लगता है आवाज़ नहीं निकल रही, होंठ खुश्क हो गए हैं, बस हम थक गए हैं बहुत। लेकिन पानी जो है ना मेरे ख्याल से वन ऑफ द नेचुरल टॉनिक है जो खुदा ने हमें दिया हुआ, नेचुरल विटामिन है। पता होता है लेकिन फिर भी हम नहीं पीते, फिर भी हम नहीं पीते हैं। पानी ज़्यादा पिए तो क्या होता है? You keep yourself well hydrated. आपकी स्किन अच्छी रहती है, आपका वेट नहीं बढ़ता, आप एक्सेसिव कैलोरीज नहीं लेते क्योंकि अपना पानी ज्यादा पिया हुआ होता है। बहुत सारी बीमारियों का इलाज ही पानी होता है, वाटर थेरेपी। जी मैंने एक जोक सुना था, सबने ऑलमोस्ट सबने सुना होगा कि एक लाइक कोई डॉक्टर था, उसने अपने पेशेंट को बोला कि एट ग्लास पानी पीना। सो बोला मेरे पास तो एक ग्लास ही नहीं है कि मैं पानी कैसे पीऊंगा। तो बोला एक ग्लास में अलग अलग दफा करके पीना, तो हमें पीना चाहिए मैक्सिमम, हमें लाइक मैक्सिमम मिनिमम हमें लाइक 8 glasses to 10 glasses पीने चाहिए, कम से कम 8 तो पीने चाहिए ना, कम से कम 8 पीने चाहिए, मैक्सिमम तो बहुत सारे पीने चाहिए, जितनी प्यास लगे उतनी पीजिए, हर सेकंड में प्यास लगती है। लेकिन एटलीस्ट 8 to 10 या 12 glasses पानी पीना तो बनता है। बॉटल पे भी लिखा होता है यू कैन डू दिस, यू कैन ड्रिंक इट, यू कैन फिनिश इट, और ये सब कुछ बॉटल्स पे भी लिखा होता है कहीं। अच्छा अगर हमें लाइक हेल्दी डाइट मेंटेन करनी हो,
फूड के अलावा हमें और क्या ऐसी चीज करनी चाहिए जिससे हम लाइक अपनी हेल्दी डाइट मेंटेन कर सके? एक्सरसाइज, मूव योर मसल्स। एक्सरसाइज में आप वॉक कर सकते हैं, अगर स्पोर्ट्स ले सकते हैं कोई, इफ़ यू लव साइकिलिंग, स्विमिंग, जॉगिंग, जो भी स्पोर्ट्स इजीली आप कर सकते हैं। और कुछ नहीं कर सकते तो हम वॉक तो कर सकते हैं, कर सकते हैं 20 मिनट्स वॉक एटलीस्ट 3 to 4 टाइम्स अ वीक, कर सकते हैं, वो तो बहुत आराम से कर सकते हैं। जैसे अगर हम लाइक स्पोर्ट्स खेल रहे हैं तो लाइक उसके ऐसा कहते हैं ना कि स्पोर्ट्स अगर आपको अपना वेट मेंटेन करना है तो स्पोर्ट्स खेल के फिर आप 1 घंटे तक या इतने टाइम तक खाना नहीं खाए, लाइक खाना नहीं खाए तो उससे आपको मेंटेन रहता है, स्विमिंग के बाद भी कहते हैं ये। अच्छा देखिए, ये होता है कि ऐसा नहीं है कि स्पोर्ट्स के बाद खाना नहीं खाएं, खाना हमेशा जो भी खाएं उसका एक तो पोषण कंट्रोल से खाएं, एतदाल से खाएं, और सामने फ्रूट बास्केट रखी और चॉकलेट केक रखा हो तो हम क्या खाएंगे? चॉकलेट केक। हाँ, हम कहेंगे फ्रूट्स तो रोज़ाना मिल जाते हैं, चॉकलेट केक कभी कभी मिलता है, लेकिन स्मूदी पी सकते हैं आप। स्मूदी तो बहुत मजे करती है, ब्रेड, ओट्स, मिल्क और जो भी सीजनल फ्रूट आपके पास अवेलेबल है, तो एक आपको इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइडर हो जाता है, वो आप स्पोर्ट्स से पहले पी सकते हैं ताकि आप एकदम लेथार्जिक नहीं हो जाएं, आप थक ना जाएं स्पोर्ट्स करके। और पानी पीना जरूरी होता है स्पोर्ट्स में भी, पानी पीना जरूरी होता है। अब आप लाइक हम यंगस्टर्स के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे? यंगस्टर्स के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे? बी हैप्पी, खुश रहें और खुश रखें, और जो चीज़ आपके पास है काउंट योर ब्लेसिंग्स नॉट योर वरीज। आपके पास जो छोटी छोटी नेमतें हैं, यू हैव फैमिली, यू हैव फ्रेंड्स, यू हैव टीचर्स, उन छोटी छोटी चीज़ों का शुक्र करना सीखें और अपनी मम्मा की किचन में हेल्प किया करें। अगर कुकिंग आती है तो ऐसा ना कि काम जाके सारा बिगाड़ के आज फिर अम्मा बोले क्या कर रहे हो तुम लोग, थोड़ा थोड़ा तो कर सकते हैं ना, थोड़ा कर सकते हैं, पानी लाने में हेल्प कर सकते हैं, फ्रूट चाट बना के दे सकते हैं, टेबल लगा सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, पानी की बॉटल्स फिल करके रख सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। अच्छा, तो आज हमने ये सीखा कि हमें अगर कुछ, हमारे पास बहुत सारी हेल्दी चीजें भी होती है जो कि बहुत मजे की भी होती है, हम वो खा भी सकते हैं और हम नहीं हमारा पेट भी भर जाता है। थैंक यू सो मच, हम हमारे साथ आई, आपके लिए गिफ्ट है। मोस्ट वेलकम, बहुत अच्छा लगा आपके शो में आके। थैंक यू आपको। अब हम अपने शो का इख्तिताम करेंगे मोहम्मद अब्बास की नात से। ए नबी प्यारे नबी, सुन्नत तेरी दुनिया दी, ए नबी प्यारे नबी, सुन्नत तेरी दुनिया दी, कोई नहीं तुझसा नहीं, ए रहमतुल आलमी। ए नबी प्यारे नबी, सुन्नत तेरी दुनिया दी, तेरे दर पर आए जो दामन को भर ले जाए वो, उन जालियों की शान क्या, एक नजर गम पर भिगो। ए नबी प्यारे नबी, सुन्नत तेरी दुनिया दी, तू ही शफाअत की अमा, ए रहमतुल आलमीन। ए नबी प्यारे नबी, सुन्नत तेरी दुनिया दी, बादे सबान को बता, इस दर्द की क्या गे दवा, मैं तो मरीज इश्क गो, देगी शफा उनकी अता। ए नबी प्यारे नबी, सुन्नत तेरी दुनिया दी, तू ही शफात की अमा, ए रहमतुल आलमी।